गाइस पता आज पानी आएगा जमुना ने गंदी पानी का अभी पानी आ ही नहीं रहा ना। पानी आपको गाइस पता आज हमारा आज लेनी थी, ठीक है ओके गाइस। और ना हमने क्या करा, मेरा लिया सबने जो जिसके साथ भी मैं खेलती हूँ, और सब निकले हमने होम के बाहर मस्ती, हम डांस भी कर रहे, मैंने अच्छी बहुत मजे करे। पर जैसे ही लाइन बंद हुई हम अपने घर में निकल बैठे। ये जो अच्छा तो नहीं हो सकती हमारे ऊपर। अगर अगली बार मैं ये सोच रही हूँ, अगर लेन होगी ना तो बिना पूछे किसी से भी गेट खोलूंगी खुद और निकल जाऊंगी ऐसे, और नहाऊंगी सब सारा क्या आपको पता है मैं अभी कहाँ जा रही होंगी? आपको पता है मैं जाऊंगी वो लाइन जल्दी फास्ट है कि ये लाइन 3 2 1 गो। क्योंकि मैंने सैंडल पहनी, इतने अच्छे क्लास है। नहीं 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 मैं जा रही हूँ, मैं जा रही हूँ अपने वीडियो बनवाने 10 क्लास। मेरी यार रोड हो गया, आपको पता ही है। मैंने उस वक्त वीडियो से शूट कर पाई क्योंकि ना मुझे डर लग रहा था बाहर। मैं वीडियो शूट करूँगी उधर देखना पड़ेगा, पर मैं मम्मी वीडियोस में शूट नहीं कर आई। अगर करती तो मुझे तो कार में उल्टा चल रही। सानू